हरे कृष्णा। आज मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताऊंगी जो शोल्डर से रिलेटेड है। बेसिकली क्या होता है, कई लोगों को हाथ मूव करने में दर्द होता है या हाथ ऊपर नीचे कर रहे हैं तो पेन होता है या कट कट की आवाज़ आ रही है। तो उसके लिए हमें क्या क्या एक्सरसाइज करनी है और इसको हम क्या कहते हैं। इस प्रॉब्लम को हम कफ रोटेटर का नाम दे सकते हैं अगर आपकी सिर्फ पर्टिकुलर इसी एरिया में प्रॉब्लम आ रही है और आपको मूवमेंट में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है। तो आपको ये 3 एक्सरसाइज करनी है और आप इसे बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। फर्स्ट हम एक्सरसाइज ये करेंगे, इसमें फिर सबसे पहले हम आइसिंग करेंगे। अगर आपकी वो प्रॉब्लम इनिशियली स्टार्ट हुई है, जैसे 1 या 2 दिन ही हुए, तो आप आइसिंग करेंगे। लेकिन अगर क्रॉनिक हो गई है तो आप हीटिंग करेंगे। कई लोगों को कंप्लेंट रहती है कि रात को सोते वक्त उनको ज़्यादा दर्द होता है, तो उस टाइम पे वो सपोज इस वाले एरिया में पेन है आपको, तो आप वहाँ पे आइसिंग करें, आपको बिल्कुल रिलीफ मिल जाएगा। सेकेंड एक्सरसाइज हम क्या करेंगे, सपोज आपके इस हाथ में प्रॉब्लम है, तो जिस हाथ में हमें प्रॉब्लम है उस हाथ को हम नीचे की तरफ रखेंगे और दूसरे हाथ को इस तरीके से। तो आप इसमें बैंड नहीं है तो आप टॉवल भी यूज़ कर सकते हैं और आपको इस तरीके से अप एंड डाउन रोटेट करना है। मतलब आपका ये वाला शोल्डर नहीं हिलेगा, आप सिर्फ उस वाले हाथ की सपोर्ट से इस हाथ को ऊपर खींचेंगे। इसमें पहले हम हाथ को वॉल की तरफ लगाएंगे और हम मतलब हाथ को प्रेशर देंगे जैसे कि हम दीवार को धक्का दे रहे हैं। तो आपको उसको कंटिन्यू प्रेशर देना है, 5 सेकेंड 10 सेकेंड होल्ड करना है एंड देन रिलीज।